आज हम बनाने जा रहे हैं कहाड़ा। इसे खांसी में पीते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे ये अदरक लिया है, हम इसे कूट लेते हैं। ये हमने 1 कप पानी लिया है। इसमें हम डाल देते हैं ये अदरक, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 2 लौंग, 8 से 10 काली मिर्च, इसे हम कूट लेते हैं। काली मिर्च को हमने मोटा मोटा कूट लिया है। हम डालेंगे इसमें 1 चम्मच अजवाइन। अब इसे हम पका लेंगे आधा होने तक। ये 1 कप पानी है, इसे हमें आधा कप पानी होने तक पकाना है। इसे हमें बहुत धीमी आंच पर पकाना है। कहाड़ा हमारा बन चुका है, ये आधा कप रह गया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे उतार लेते हैं। इसे हम छान लेंगे। ये देखिए, ये आधा कप कहाड़ा रह गया है। ये हमारे पास शहद है, आप कोई भी शहद ले सकते हैं, घर का शहद या किसी भी कंपनी का शहद आप ले सकते हैं। ये हमने 1 चम्मच शहद लिया है। अब हम इसे कहाड़े में मिक्स करेंगे। ये हमने मिक्स कर लिया। अब कहाड़ा बनकर तैयार है। आप इसे खांसी नज़ले में पिए, बहुत आराम होता है।